किसान की बात करें तो बहुत सारे ऐसे इदारों का नाम जहन में आता है जो किसान के शाना बशाना काम कर रहे हैं। ज़राअत चूँकि रीढ़ की हड्डी है, तो इस रीढ़ की हड्डी को ताकतवर बनाने के लिए, किसान का साथ देने के लिए हमारे साथ आज जो इदारा मौजूद है, किसी तारफ़ का मोहताज नहीं है। मिल्लत ट्रैक्टर्स के नाम से नंबर 1 ट्रैक्टर साज़ कंपनी का एजाज़ हासिल करता है। आज हम बात करेंगे, हमारे साथ इन कन्वर्सेशन है मोहम्मद इरफान डाहा साहब। आप जीएम मार्केटिंग हैं मिल्लत ट्रैक्टर के हवाले से। किसानों के लिए बहुत सारी खुशखबरियाँ लेकर आ रहा है ये इदारा। इरफान साहब से पूछते हैं क्या क्या खुशखबरियाँ हैं उनके पास। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम। सर वेलकम कहते हैं आपको पॉडकास्ट में। जी बहुत शुक्रिया। और जैसा कि हम ऑफ कैमरा बात कर रहे थे कि बहुत सारी गुड न्यूज़ हैं जिसमें वारंटी को एक्सटेंड किया जा रहा है और भी बहुत सारी जी अच्छी खबरें हैं। तो ज़रा हमारे किसान भाइयों को बताइए कि ये खुशखबरी क्या है। हाँ जी, असल में पिछले कोई 1.5-2 साल से हमारे जो ख़ास तौर पे मुल्क के मौसमी सूरत हाल भी इतनी अच्छी नहीं है, कुछ फसलों की प्राइसेस भी इतनी अच्छी नहीं है। तो हमने सोचा कि हम अपने रहते हुए मिल्लत को किसान को कहाँ पे अकोमोडेट कर सकते हैं। ठीक है। सबसे पहले हमारे पास जो समझ आई वो ये कि किसान के पास जो ट्रैक्टर होता है जिससे वो अपनी खेती बाड़ी का काम करता है, तो उसके ऊपर काफ़ी उसको इश्यूज बनते हैं, जिसमें जब ट्रैक्टर ख़राब हो जाता है तो उसको बहुत ज़्यादा कॉस्ट बेयर करनी पड़ती है ट्रैक्टर को रिपेयर कराने के लिए। ऐसा ही है। तो मिल्लत ने सबसे पहले इस सिलसिले में उसको अकोमोडेट करने के लिए हमने अपनी वारंटी को, जो पहले 12 महीने थी, उसको हमने एक्सटेंड करके 18 महीने कर दिया है। चले माशाल्लाह, ये तो अच्छी खबर है। यानी कि अगर कोई पहले ट्रैक्टर 1200 घंटे पे या 1 साल होता था, अब वो 18 महीने और 1800 घंटे तक हम उसकी वारंटी देते हैं ट्रैक्टर की। ताकि अगर उसका ट्रैक्टर कहीं ख़राब हो जाता है तो हम उसको फ्री ऑफ कॉस्ट ठीक करके देंगे। पार्ट्स, लेबर, सारा कुछ मिल्लत उसे कहीं प्राइवेट वर्कशॉप में जाने की ज़रूरत नहीं है। हमारे मिल्लत में तकरीबन कुछ 600 के करीब अथोराइज वर्कशॉप्स हैं। 92 हमारे डीलरशिप्स हैं। तो पूरे पाकिस्तान में वो जहाँ पे भी काम कर रहा होगा ट्रैक्टर उसका, अगर उसको कोई प्रॉब्लम आता है तो ही कैन ब्रिंग हिज ट्रैक्टर टू दैट डीलरशिप और टू दैट अथोराइज वर्कशॉप। वहाँ पे हमारे अथोराइज जो मैकेनिक हैं वो उसको एनालाइज करेंगे। ठीक है। और अगर उसमें कोई इशू होगा तो हम उसको फ्री ऑफ कॉस्ट ठीक करके देंगे, उसको कुछ भी नहीं पे करना पड़ेगा। तो बहुत बड़ी खुशखबरी है किसान के लिए। हाँ जी, बस कोशिश हमने की कि किसी तरह हम अपने जो किसान हैं उनको उनकी जो फाइनेंशियल कंडीशंस हैं उनको सपोर्ट कर सकें, ताकि वो, क्योंकि पाकिस्तान की इकोनॉमी में जैसे हमको पता है कि किसान मोर देन 65% उनका हाथ होता है। बिल्कुल। तो उनको अगर हम अपलिफ्ट करेंगे तो पाकिस्तान को अपलिफ्ट करना है। ऑफ कोर्स पाकिस्तान की तरक्की इसी तरह से